बकरियाँ इसको घास देता हूँ खली गंदम देता हूँ। बच्चा छोटे होते उसकी खिदमत करना, उसको जैसे बच्चे पालना वैसे न पालना। कामोरी है वो दूसरी नस्ल है, बकरी अच्छी है, बच्चे 6-6 महीने देती है, कोई 1 देती है, कोई 2 देती है। बकरियों का रात को मेहनत करनी पड़ती है, कुछ बच्चा देता है बच्चा देने वाली है तो उसको रात को देखभाल करता हूँ, दिन को करता हूँ। बच्चे का सार संभाल लेना है, गर्मी में से मर जाता है।